के साथ पूरे विश्व को ये बहुत बड़ी मुकाम पर ले जाएंगे। मेरी बहुत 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 शुभकामनाएं मनोज जी की और बहुत पूरी धन्यवाद टीम सर, को। धन्यवाद बहुत सर, धन्यवाद धन्यवाद। सर। हेलो, वेल गुड आफ्टरनून टू हाय ऑल। आई थिंक इट इज 3:02 एंड आई थिंक मोस्ट ऑफ अस हैव जॉइंड एंड वी कैन स्टार्ट द प्रोग्राम। एंड दोज हु आर अनेबल टू जॉइन और जॉइन लेट, वी आर रिकॉर्डिंग द इवेंट एंड विल बी शेयरिंग द रिकॉर्डिंग लिंक सो द पीपल कैन गो लुक इनटू इट एंड अंडरस्टैंड एट अ लेटर time whenever it is convenient to them. So I welcome and request Sri Ashish ji, whom we all are aware of him. So please take over, Mr. Ashish, and thank you, start sir. with the demonstration. Thank you so much, sir. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Yeah, my name is Ashish Kumar, and me along with my team is building the database management system for our members in the MSME Startup Forum. So once we have this database with us, this will help our members to know other fellow members, to communicate with them, not only in their chapter, but from the other chapters of the country as well. So this will really help in our community for better communication and the better management. So we are breaking this up into phases. So this is the first phase that I'm talking to you about, which is collecting members' data, which is by filling up the information form. So let me share my screen now so that I can really show you. Let me know if everybody can see my screen. Yes, we can. Yeah, thank you. So our website name is msmestartupforum.com. So msmestartupforum.com is what you need to write on the URL of your browser. So just press enter, it will come in. And you would see our chief patron and our national president pictures here. And on the top right, you have a button called register. So this is where each member has to really go and click on the register button. So this is the form that everybody, I'm requesting everyone to fill. So this is pretty easy, straightforward. I request everybody to mute themselves. While Ashish ji is speaking, we should all be muted. When the question answer session starts, then we can unmute and call and speak. Yeah, thank you, sir. So to start with, you need to choose your zone. So we have all our zones here. And for example, I choose my north zone. The second step is choosing your state. So all north zone states is here in the state column. And you can choose your state. At the moment, for example, I'm choosing Uttar Pradesh. Next is the city dropdown. You have all the Uttar Pradesh cities in the system. And for example, at the moment, I'm choosing Varanasi. So now the chapter comes in. Yeah, Varanasi ke sare chapters hain. Aur hum apne chapter ko, for example, Kashi 7 ko bhi choose. And then we simply start filling up the form, which is my name. Jo bhi mera naam hai, wo yahan bhar ke, date of birth, my nationality, my religion, my blood group, my education, name of my firm, my firm's GST number. This is your business category. Aap isme se koi bhi choose kar sakte hain, multi choose bhi kar sakte hain. Agar aap dekhe to do bhi choose kar sakte hain. और अगर कुछ नहीं मिलता है तो आप अदर्स को लिख के यहाँ पे आप अपनी अदर्स टाइप भी कर सकते हैं, जो भी आप अपना चाहें. इसके बाद हमारा प्रोडक्ट और सर्विस सेक्टर कौन सा है, ये भी सिमिलर तरीके से आप एक चूज कर सकते हैं, मल्टीपल चूज कर सकते हैं. और अगर इस लिस्ट में आपको, इफ यू डोंट फाइंड एनीथिंग, यू क्लिक ऑन अदर्स, तो आप अदर्स भी डाल सकते हैं. उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एनुअल टर्नओवर लिखनी है इन लैक्स.
सो अगर मेरी 2 करोड़ टर्नओवर है तो मैं 200 लाख लिख सकता हूँ. मैं अपना एड्रेस लाइन 1 लिखूंगा, एड्रेस लाइन 2 मेरी सिटी, मेरी स्टेट, मेरी कंट्री और मेरा पिन कोड. उसके बाद दिस इज माय मोबाइल नंबर कंट्री कोड के साथ, सो +91 फॉर इंडिया और आपका मोबाइल नंबर. उसी हिसाब से व्हाट्सएप नंबर +91 फॉर द कंट्री कोड और व्हाट्सएप नंबर, आपका ईमेल एड्रेस और एक छोटा सा राइटअप है, प्लीज टेल व्हाट डू यू एक्सपेक्ट आउट ऑफ दिस ग्रुप. सो आप यहाँ पे इस राइटअप में लिख सकते हैं. ठीक नहीं होगा. उसके बाद आपको अपनी फोटो डालनी है जो कि हम यहाँ से ब्राउज करके आपके मशीन पे होगा या आपके फ़ोन पे होगा वहाँ से उठा सकते हैं. बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि इमेज 2 MB से कम हो और JPG और PNG का फॉर्मेट हो. और इसी हिसाब से आपकी विजिटिंग कार्ड है आप ब्राउज करके अपलोड कर सकते हैं. बस उसको 2 MB से नीचे रखिएगा और JPG और PNG फॉर्मेट में रखिएगा. और उसके बाद आपको ये क्रिएट का बटन दबा देना है. ये सिस्टम हमारे डाटाबेस में चला जाएगा और हमारी टीम डेली एक रिपोर्ट निकाल रही है जिसमें हम वेरियस चैप्टर्स में कितनी अभी तक रजिस्ट्रेशन हो गई है वो हमको बैक एंड में हमारे पास ये सब दिख रहा है. हमको जो भी आप सेटअप फिलअप कर रहे हैं हमारा बैक एंड है जिसमें हमने सारे जोन मैप करे हुए हैं, सारी स्टेट्स, सिटीज, चैप्टर्स और उन चैप्टर्स के अंदर मेम्बर्स को हम मैप कर रहे हैं. तो हमारे बैक एंड से हम उसको कंट्रोल करते रहते हैं और जैसे जैसे आप ये भरते जाएंगे हमारा सिस्टम इन प्लेस आता जाएगा. तो जब ये पूरा हो जाएगा तो हम इसकी प्रोफाइलिंग करेंगे हर एक मेंबर्स की, मेंबर्स को दूसरे मेंबर्स के साथ सर्च कर सकेंगे और भी हम इसमें आपकी बहुत सारी एक्टिविटी कर सकते हैं. ये सिर्फ एक फर्स्ट लॉगिन के बाद अगर आप इमेजिन करें फेसबुक जैसी कम्युनिटी बन गई है कि आप दूसरों को देख सकते हो, उनके काम को देख सकते हो, उनसे आप कम्युनिकेशन कर सकते हो. तो ये सब हमारा प्लान है. बट वो प्लान तभी होगा जब हमारा ये डाटा जो है कस्टमर्स का क्लाउड में सबका पहुँच जाए. तो यही हम लोग स्टार्टिंग फेज में हैं. तो प्लीज़ ये डाटा आप अपने चैप्टर से कलेक्ट करवा लीजिए. मैं डेली बेस में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में पोस्टिंग करता रहूँगा कि कितने कितने हो गए हैं, कितने कितने रह गए हैं. तो अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो मेरी टीम के 2 लोग वहाँ पे हैं, मैं खुद हूँ, मेरा फ़ोन नंबर वहाँ पे, और मेरी टीम से ज्योत्सना है जो मुझे असिस्ट कर रही है. तो आपको कोई भी कहीं पर इशू होता है आप प्लीज़ हमसे कनेक्ट कीजिए और लेट्स ट्राई टू गेट दिस डाटा अप एज सून एज पॉसिबल. कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं. डुप्लीकेट एंट्रीज को कैसे सॉर्ट आउट करते हैं आशीष जी? सर हम लोग बैकएंड में इसको कंटिन्यूअसली देख रहे हैं. तो अगर कोई भी डुप्लीकेट एंट्री होगी हम बैकएंड में उसको रोक लेंगे ताकि वो डुप्लीकेट ना हो. हमारे पास एक मास्टर डाटा फाइल है जिससे हम मैच कराते रहते हैं कि सब कुछ आ गया कि नहीं. आशीष जी मल्टीपल सेलेक्ट के लिए मैकबुक में कौन सा फंक्शन दबाना होता है? सर कमांड फंक्शन मैकबुक में है और कंट्रोल फंक्शन इसमें होता है विंडोज मशीन पे. राइट. तो आप कंट्रोल दबा के माउस को क्लिक कर देंगे तो वो डबल सेलेक्ट हो जाएगा. अगर कंट्रोल नहीं दबाएंगे तो फिर वो सिंगल सेलेक्ट हो जाएगा. नहीं जैसे मैकबुक में जो अलग सिंबल्स हैं थोड़े बहुत इसलिए पूछ रहा था. हाँ सर मैकबुक के लिए कमांड का फंक्शन है. राइट सर. और कोई क्वेश्चन पूछना चाहिए? संजीव सिंह हियर. हाय सर. हाय. इसमें आपने जो एग्जांपल दिखाया था उसमें आपने वाराणसी में चैप्टर 1, 2, 3, 4 लिखा हुआ था. मेरे हिसाब से इसमें कुछ जैसे बॉम्बे का आपका ड्रॉप डाउन देखते हैं तो उसमें क्लियरली लिखा रहता है गोरेगांव साउथ बॉम्बे या अंधेरी आपने लिखा हुआ है. अगर आप बॉम्बे सिटी सेलेक्ट करेंगे मेरे ख्याल से जो नया बंदा आ रहा है उसके लिए बड़ा कन्वीनियंट हो जाएगा. अदरवाइज मुझे क्या मालूम काशी 1, 2, 3, 4 किस एरिया का है काशी में. तो इसकी जगह कुछ नोमेनक्लेचर करें तो बेहतर है. एंड दूसरी चीज ये कि इसमें कहीं ना कहीं हम नंबर ऑफ एम्प्लॉइज पूछें जिससे कि हमें उसके ऑर्गेनाइजेशन की साइज पता चले क्योंकि नॉट नेसेसरीली एवरीवन विल गिव देयर टर्नओवर. आपके 1 से 10 एम्प्लॉई है या 20 से 50 है या समथिंग है वो मेरे ख्याल से अपने को ज्यादा यूजफुल होगा नंबर ऑफ एम्प्लॉई टू सेग्रीगेट डिफरेंट टाइप्स ऑफ साइज ऑफ बिजनेसेस क्योंकि एट द
अभी तो ठीक है, लेकिन आने वाले वक्त में हमें कहीं ना कहीं ये सेग्रीगेशन करना पड़ेगा, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट ट्रीटमेंट्स, डिफरेंट डिफरेंट नीड्स होंगी लोगों की। राइट सर, अभी आपने ऐसे दो सवाल पूछे हैं कि पहला तो मुंबई में वो जगह को, नाम को रिप्रेजेंट कर रहा है, बट सर ये एग्जिस्टिंग मेंबर्स के लिए है, तो कोई मेंबर अगर काशी 7 में है तो उसको काशी 7 में ही एंटर करना है, कोई काशी 10 में है तो उसको काशी 10 में एंटर करना है, बॉम्बे वाली साइड में वो गोरेगांव करके उसका चैप्टर का नाम है, तो जो एग्जिस्टिंग मेंबर्स हैं उनको अपने चैप्टर का नाम पता होगा, उसी में उनको रजिस्टर करना है। सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन वॉज कि नंबर ऑफ एम्प्लॉयज, सर ये मैंने बहुत बेसिक सा फॉर्म रखा है बिकॉज सारी इन्फॉर्मेशन एट द मोमेंट हम नहीं भरेंगे, बट नेक्स्ट फेज में सब मेंबर्स को अपना अपना यूजर एंड पासवर्ड मिलेगा और उनसे ये कहा जाएगा कि आप अपनी प्रोफाइलिंग करें। प्रोफाइलिंग का मतलब अपनी अपने काम की, अपनी टीम की, अपनी टेस्टिमोनियल्स की, अपने वीडियोस, अपने फोटोज सब डालें काम के लिए, ताकि वो एक यूआरएल बनेगा सर उनका। जैसे अगर मेरा नाम, मेरी कंपनी का नाम कोडनिया है, ये जैसे मनोज भैया को सब जानते हैं, तो आप इस तरीके से मानिए प्रोफाइलिंग में हो जाएगा msmestartupforum.com/manojshah, तो उधर उनकी पूरी प्रोफाइलिंग है, नंबर ऑफ टीम जैसे आपने कहा वो एक फील्ड है, हमने ऐसी 50-100 फील्ड हमने पकड़ के रखी हैं जहाँ पे उनका फेसबुक एड्रेस, उनका उनका ट्विटर एड्रेस, उनका वो सारी डिटेलिंग करेंगे, वो एक बहुत डिटेल्ड प्रोफाइल हम सबसे कहेंगे बनाने के लिए जो क्लाउड में अवेलेबल है। और जो जो मेरा एक्सपीरियंस है उसमें यह है कि वो मेम्बर्स अगर उस URL को अपने विजिटिंग कार्ड में रखें या उस URL को प्रमोट करें तो उनकी बहुत पब्लिसिटी वैसे होती है, तो उस तरीके का प्लान है सर जिसमें हम आपकी ये सारी फील्ड्स उसमें डाल के आगे बनाएंगे। बट अभी फर्स्ट अप पूछना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा यूज़र्स के लिए, तो इसलिए हमने इस फॉर्म को बेसिक रखा है, बट नेक्स्ट फेज में वो लॉग इन करेंगे, अपनी प्रोफाइलिंग खुद बनाएंगे। नहीं तो मेरा पूछने का जो मतलब था, मैं आज आपकी वेबसाइट पर आता हूँ, मैं तो नया हूँ फॉर एग्जाम्पल, हाँ जी, और मैं ऑब्वियसली रजिस्टर, मुझे कहीं से भी पता चलेगा या कोई मुझे देगा तो मैं रजिस्टर का बटन प्रेस कर दूंगा, हाँ जी, तो, और मैं रजिस्टर करना चाहूंगा, अब मुझे तो नहीं मालूम काशी 127। राइट सर, नए मेंबर्स के लिए नहीं मालूम होगा उनको, बट अभी हम एक्चुअली पुराने मेंबर्स को सिस्टम में डाल रहे हैं, उसके बाद हम नए मेंबर्स पे आते हैं। इसमें एक चीज मैं जोड़ना चाहूंगा, जो आपका क्वेश्चन था कि काशी में 1, 2, 3, 4 करके हैं और बाकी जगहों पे, तो काशी ये शुरुआत बनारस से हुई थी, काशी से हुई थी, और काशी में हम लोगों ने एरिया वाइज इसको नहीं बांटा था, क्योंकि काशी अपने आप में अभी बहुत बड़ा शहर नहीं है। बम्बई में साउथ दिल्ली भी है, अरे साउथ बॉम्बे भी है, ईस्ट बॉम्बे भी है, नॉर्थ बॉम्बे भी है, वेस्ट बॉम्बे भी है, तो अब आगे भविष्य में इसको हम लोग किया जा सकता है, लेकिन अभी इनिशियली इसको नंबर वाइज ही रखा गया था, क्या पर्पज ये था इसको ग्रो किया था, तो ये उसका जवाब है, और आगे जब देखेंगे हम लोग तो उस हिसाब से उसको अगर जरूरत पड़ेगी तो उसको हम लोग एरिया वाइज भी डेवलप किया जा सकता है, अगर नेशनल ऑफिस इसके लिए अग्री करे तो। और दूसरी बात यह है कि एक चीज मैं भी आशीष जी पूछना चाह रहा था, जैसे काशी में कुछ लोग हैं जो 2 चैप्टर में मेंबर हैं, 1 में है, 2 में है, कुछ लोग हैं 4 में, 5 में है, या कुछ लोग कोई काशी के चैप्टर में मेंबर है तो कोई लखनऊ के चैप्टर में भी है, तो वो लोग अपना फॉर्म में कैसे, क्या दोनों चैप्टर तो नहीं डाल सकते, तो वो कैसे करेंगे, क्या करना चाहिए, और कायदे से तो उसमें कुछ ऐसा सब्स्टिट्यूट या ऑप्शन होना चाहिए कि पता चले कि एक्चुअली में कितने लोग किस कितने चैप्टर में है, ताकि बाद में हम लोग अगर उसकी फिल्टरिंग कर सके और जो उनके लिए एक्चुअली में रेलेवेंट हो उसमें हम लोग उनको फिर बाद में जूम मीटिंग चल रही है। राइट सर, वो वाली बात थी कि अभी हम उसको एक चैप्टर पे रख रहे हैं और बाद में जो हमारा बैकएंड है हम उससे टैली करके फिल्टर करके हमारी जो एडमिन की टीम है उसको ये दिख रहा है कि कौन से किस चैप्टर पे, हमारे पास मास्टर डाटा भी है, हम उससे मैच करके उसको फिल्टर आउट कर लेंगे और फिर जैसे ऑफिस डिसाइड करता है हम उसको एक चैप्टर में भी डाल सकते हैं। हाँ, क्योंकि उसमें एक बड़ी प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे हैं कि कई लोग 3-3, 4-4, 5-5 चैप्टर में, कई बार रिक्वेस्ट करने के बावजूद वो लोग बने हुए हैं उन सब चैप्टर्स में, तो मुझे नहीं लगता कि कोई व्यक्ति जो बनारस में बिजनेस कर रहा है और जो बॉम्बे में सर्विस नहीं दे सकता, प्रोडक्ट नहीं दे सकता, कायदे से उसको वहां नहीं होना चाहिए, लेकिन लोगों ने बना रखा है और किसी जरूरतमंद के स्पेस को ब्लॉक कर रखा है, तो अगर ये चीज हम लोग उस चीज को वहां पे भी अगर इसमें फॉर्म्स के समय में अगर हम लोग ये ऑप्शन दें कि वो अपने आप को वहां पे शो करें, बाद में हम उनसे कॉन्टेक्ट करके बोल सकते हैं कि सर आप दोनों जगह पे हैं या तीनों जगह पे हैं और जो आपके लिए सबसे जरूरी जगह हो आप बस वहीं पे रहिए, बाकी जगह से आप एग्जिट कर जाइए या फिर हम लोग अप्रोप्रिएट उस हिसाब से उसको एक्शन लिया जाए, नहीं
जब भी ये डाटा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, सारे मेंबर्स आ जाएंगे, तो सब एक ही चैप्टर में होंगे और उस हिसाब से सब चैप्टर्स को अपनी अपनी लिस्ट भी पता होगी, वो लोग लाइव देख रहे होंगे, हमारे जो कन्वेयर है उनके पास लॉगिन होगा, लॉगिन करके वो देख सकते हैं कि कौन कौन से हमारे मेंबर्स हैं और उस हिसाब से ये दो तीन मेंबर की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। आशीष जी, इफ आई मे ऐड पॉइंट हियर, जो अमित भाई ने बोला एकदम सही, वही वजह है उसकी, और उसकी एक और वजह भी है कि वो उस समय व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए थे और व्हाट्सएप ग्रुप्स में लिमिट होती है, लेकिन यहाँ पर जब आप फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पर लिमिट नहीं होगी, यू नो। तो यहाँ पर हम एब्सोल्युटली अगर काशी को चार पार्ट्स में डिवाइड करना चाहें या जितने भी पार्ट्स में डिवाइड करना चाहें और उसका बाइफर्केशन यहाँ पर दिखा दें, तो लोग उस हिसाब से ज्वाइन करेंगे और डेटा यूनिक ही रहेगा। करेक्ट, ये जरूर है कि जब आप ये कहना चाहें या कह पाएं कि साहब मेरी सर्विसेज कहाँ कहाँ पे अवेलेबल होंगी, तो उसका ऑप्शन जरूर आप बिल्कुल सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अपनी लोकेशन या अपना जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो एक ही होगा, यूनिक होगा। यस सर, वो यूनिक होगा, और जैसे मैंने कहा कि बाद में आप डिटेल प्रोफाइलिंग करेंगे उसमें आप एक्चुअली लिखेंगे कि मैं इस जगह पे सर्विस प्रोवाइड कर सकता हूँ, तो वो आपकी चॉइस है सर। जैसे मैं आईटी में काम करता हूँ, क्लाउड में काम करता हूँ, तो हमारे जो क्लाउड सर्विसेज वाले हैं वो पूरे इंडिया में काम कर सकते हैं, तो उसमें वो कर सकते हैं। जो मैन्युफैक्चरर हैं वो उनके लिए स्पेस का रिस्ट्रिक्शन है, जो ब्रिक एंड मोर्टर में उनके लिए स्पेस का, तो वो उस हिसाब से वो डिटेल प्रोफाइलिंग में जरूर लिख सकते हैं, उनको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे हमने यूनिक ही रखा है सर। आशीष जी नमस्कार, मैं हरजिंदर सिंह बोल रहा हूँ। नमस्ते सर, गुड आफ्टरनून। आपने बहुत अच्छा फॉर्मेट तैयार किया है, मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू। मेरे ख्याल से बहुत बढ़िया डाटा बैंक प्रिपेयर हो जाएगा अपने फोरम के लिए। मैं सर, मनोज सर बड़े इंटरेस्ट से ये काम कर रहे हैं सर, हम लोग पीछे हमारी टीम लगी है। मैं एक छोटा सजेशन देना चाहता हूँ कि हमने जो एंट्रीज जैसे हम उसको डिफाइन कर रहे हैं एवरी पर्सन, तो बिजनेस कैटेगरी हमने दे दी, प्रोडक्ट सर्विसेज की कैटेगरी दे दी, हमने यूनिक रखा। अब इसमें क्या है कि कुछ स्टेट प्रेसिडेंट है, कुछ सिटी प्रेसिडेंट है, कुछ पेट्रंस है, तो वो किस तरीके से इसमें रजिस्टर करेंगे सर? उनको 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 सर मेरे पास उनका डाटा आ रहा है, उनको रजिस्टर करने की जरूरत नहीं है, वो बैकएंड से हम ही डाल देंगे उनको, सो दैट दे गेट इन देमसेल्फ। सो ये तो मेंबर्स की रजिस्ट्रेशन के लिए, स्पेसिफिकली ओनली फॉर द मेंबर्स। हाँ, ओनली फॉर दी मेंबर्स, बाकियों की लिस्ट मेरे पास है सर, उसको हम एज इट इज डाल देंगे और उनको एक लॉग इन मिलेगा, तो वो लॉग इन करके अपने मेंबर्स, अपने चैप्टर्स और अपने मेंबर्स को हम देख सकते हैं। तो हमारे पास वो डायरेक्टरी आ गई है जिसको हम अपने आप एंटर करके देख सकते। अशोक जी प्लीज अपना माइक म्यूट कर लीजिए। Lot of noise. Yeah. Ashish ji, namaskar. The host can mute. Host can mute the mic. मैं देखता हूँ सर, एक सेकंड, मैं शेयरिंग स्टॉप कर देता हूँ सर, मेरे को मेंबर्स दिख नहीं रहे। ओके, I can see now. हाँ जी सर, प्लीज पूछिए। हाँ नमस्कार सर, आशीष जी, सचिन गोयल मैं नोएडा से, कन्वीनर नोएडा। नमस्ते सर, मेरा ये था एक सजेशन, इसमें जो हमारा पेज है इसमें जो अगर हम थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो दें शुरू में कि हम मतलब क्या बेनिफिट्स होंगे लोगों को जुड़ने के लिए, क्योंकि अभी भी हम जैसे डाल रहे हैं, मैंने इससे पहले एक वो डाला था, गूगल फॉर्म डाला था, तो उसमें से 200 में से केवल 26-27 लोगों ने किया है। हाँ जी, तो एक ये यूनिक एक्सरसाइज है, न्यू एक्सरसाइज है, और ये मतलब एक अच्छा डेटा बनेगा। तो ये नहीं कि बस रिपीट रिपीटिव हम करें तो बार बार जो है लोग डालते नहीं है, फिल नहीं करते हैं, तो उसमें एक आइडिया आ जाएगा कि हमारी फोरम क्या है। उसमें जैसे मनोज जी का और डॉक्टर विजय चौथाई वाले जी का हमने डाला है, फोरम के बारे में भी थोड़ा सा उसमें ब्रीफ अगर आ जाए इंट्रो सर, सर तो थोड़े लोग मोटिवेट हो सकते हैं मतलब। हाँ सर, ये भी दो जवाब देता हूँ सर इसके। ये हमारी एक वेबसाइट है सर, तो जो अभी एक लैंडिंग पेज ही है, इसको हम एक फुल फ्लेज्ड वेबसाइट बना रहे हैं जिसमें हमारे एमएसएमई के बारे में पूरा वेबसाइट, उनके इवेंट्स और जो जो हमारे यहाँ पे होता है वो सारी इस वेबसाइट पे आएगा, लाइक एनी प्रोफेशनल वेबसाइट, जैसे आपने पीएचडी हाउस की देखी होगी या ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स, तो उस तरीके से हम इस पूरी वेबसाइट को बना रहे हैं। और एक ये रजिस्टर का पेज है जो कि बाद में भी रहेगा, और एक लॉग इन का भी पेज होगा,
तो उस हिसाब से हमारे मेंबर्स इसको चलेंगे। तो अभी तो हमने एक लैंडिंग पेज डाल दिया, सर की फोटोज डाल लिए ताकि ये कनेक्टिविटी हमारी बन जाए, लोगो डाल दिया, बट अभी बैकएंड पे हमारी पूरी वेबसाइट बनाने का काम चालू है सर। बड़ी जल्दी आप पूरी वेबसाइट देखेंगे, आप इसी को एनहांस होते हुए देखते रहेंगे, जैसे जैसे होता रहेगा मैं आपको अपडेट्स वैसे वैसे देता रहूंगा। हम लोग अभी वेबसाइट पे काम कर रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा ये देखा है लोग जो है ना डिटेल्स देने में थोड़ा हिचकिचाते हैं, मतलब हम लोग काफी एक्सरसाइज कर रहे हैं, कुस्तुब जी के साथ भी करी है, लेकिन लोगों ने डिटेल्स अराउंड 26 दिए हैं आउट ऑफ 200। तो मतलब हम चाहते हैं कि जो ग्रुप में मेंबर्स हैं वो सारे के सारे अपने डेटाबेस में आए। राइट सर, ये सर हमारा प्रोप्राइटरी है, क्लाउड में सिक्योर डेटाबेस है, और कोई इसमें जोहो या गूगल या किसी की इंटरफेरेंस नहीं है सर, ये सिर्फ हमारा अपना मनोज जी का डाटाबेस वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आशीष जी। हाँ जी सर। नहीं, उनका कहना था कि हम ऑलरेडी एक बार सारा इंफॉर्मेशन ले चुके सब सबसे, जी ना, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे डाला हुआ है, उसके बाद कईयों ने गूगल लिंक बनाया फिर से इंफॉर्मेशन लिया। हाँ जी। अभी इनर्शिया या फटीग आ गया है लोगों को कि कितने बार वही इंफॉर्मेशन लेंगे, क्या ये एक बार दिया है, अब वो नहीं समझते कि अब वो आप अलग हो हम अलग है। हमने फोरम को एक बार इंफॉर्मेशन दिया, दूसरी बार इंफॉर्मेशन दिया, फिर से वही मांग रहे हैं, इसीलिए रिलक्टेंस है लोगों का ये भरने में। आप देखिएगा कि नंबर ऑफ, आप जस्ट बताइएगा तो कितने रजिस्ट्रेशन हुए आज तक। सर बताता हूँ सर मैं, सर देखिए अगर आपने कोई गूगल लिंक या किसी ने भी किसी भी सोर्स की तरीके से अगर डाटा कुछ इकट्ठा करने की कोशिश की है तो टिपिकली इसमें ऐसा ही होता है कि कोई एक एडमिन होता है जो इनिशिएट करता है और वो लोगों से डाटा लेता है, वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है, चाहे वो गूगल फॉर्म हो, कोई व्हाट्सएप से ले लेता है, कोई रजिस्टर में भर लेता है। तो अगर किसी ने भी आपके एडमिन में ये कोशिश करी है, 200 चैप्टर मेंबर्स में से सपोज 26 का आप ले पाए हैं, तो आप वो 26 का डाटा अगर मेरे तक पहुंचा देंगे तो मैं उनकी एंट्री अपने सिस्टम पे कर दूंगा, उनको करने की दोबारा जरूरत नहीं होगी। वो 200 में से करीब करीब 150 लोगों ने तो एक्चुअली भरा होगा, जो सिंपल एक फॉर्म बनाया था मनोज जी ने बनाया था और हेड ऑफिस ने बनाया था, वो ऑलरेडी अवेलेबल है सारे ग्रुप्स में। तो सर उसका मैं एक्सेस लेके वो एंट्री मैं कर दूंगा ताकि लोगों को सेकंड टाइम थर्ड टाइम एंट्री ना करनी पड़े। दूसरी चीज थी कि आपने सारे फील्ड्स एक्सेप्ट एक दो फील्ड छोड़ के सारे मैंडेटरी कर रखे हैं। हाँ जी। जो माइक्रो कैटेगरी के जो बिजनेसेस है उसमें कई लोग हैं जिनका जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी नहीं होगा, तो क्या वो आगे बढ़ पाएंगे नहीं बढ़ पाएंगे? नहीं सर, ये फीडबैक आ चुका है हमारे पास, जीएसटी मैंडेटरी वाला जो हमारा वो मैं हटा रहा हूँ, अपडेट कर रहा हूँ, जो फीडबैक आ रहा है हम उसको इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं, जीएसटी मैंडेटरी नहीं होना। और ये भर जाने के बाद कोई मैसेज आता है क्या? इट हैज बीन रजिस्टर्ड। हाँ सर, थैंक यू का मैसेज आता है, इट हैज बीन रजिस्टर्ड, और वहाँ पे फिर आप छोड़ सकते हैं। लोगों ने मुझे भेजा, हमने भी कोशिश करी तो एक अजीब सा एक डेटा टाइप कुछ एक पेज आ गया एज इफ इट इज एन एरर, और फिर दोबारा ट्राई किया तो कहा कि नहीं वी हैव रिसीव्ड योर ईमेल, और वी हैव ऑलरेडी रिसीव्ड ईमेल। हाँ सर, वो रिसीव कर लेगा तो फिर सेकंड टाइम भरने की जरूरत नहीं है। तो पहली बार मैसेज नहीं आया, वो एक थैंक यू मैसेज नहीं आया, पूरा पेज भर के वो ऑलमोस्ट लाइक अ प्रोग्राम जैसा या गिबरिश जैसा कुछ आ गया। वो आई थिंक एचटीएमएल पेज आ गया होगा, आई मीन इट माइट नॉट हैव रन प्रॉपर्ली, वो भी पीछे डेवलपमेंट चल रहा है शायद, उस वजह से हो सकता है। आशीष जी, देयर इज अनदर इंपॉर्टेंट थिंग आई वांटेड टू शेयर, कैन वी डू द ऑथेंटिकेशन और वैलिडेशन ऑफ द मोबाइल नंबर एंड द ईमेल, आई मीन ड्यूरिंग दिस प्रोसेस इटसेल्फ, आई मीन कैन बी अ पार्ट ऑफ इट, यू नो, पिन जनरेशन और वो करके? सर ईमेल पे हम लोग वैलिडेशन भेज सकते हैं, ओटीपी भेज सकते हैं, और मोबाइल एसएमएस के थ्रू मोबाइल पे भी ओटीपी भेज सकते हैं, बट अभी हम ये सोच रहे थे कि इसको फेज टू में करें, जब वो प्रोफाइलिंग कर रहे हैं जहाँ पे वो अपनी ईमेल आईडी। अच्छा, यू हैव इट इन योर एजेंडा, इट्स फाइन, इट्स फाइन। हाँ जी सर। ओके ओके। सर गुड आफ्टरनून अनिमेश सर, मोर क्वेश्चंस? आई थिंक मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस व्हिच आई हैड गिवन यू हैड ऑलरेडी बीन आंसर्ड वेन ही, उन्होंने जब बताया ना कि किस तरह से कर सकते हैं तो काफी चीजें हो गई है। हरजिंदर सिंह ने कुछ पूछा है, कुछ किसी और ने पूछ लिया, बेसिकली द सेम थिंग्स अगेन। एक तो इनर्शिया का था, दैट आई थिंक वी विल हैव टू वर्क ऑन इट, आई मीन अदर देन एक्चुअली सिटिंग विद देम एंड मेकिंग देम, पुटिंग देम इनटू अ रूम एंड मेकिंग देम पुट एंड ऑल ऑफ देम सेइंग यू नो सर फॉर्म भरेंगे सर। मेरा एक क्वेश्चन है, क्या प्लीज
हेलो सर, दिस इज अनामिका मिश्रा एंड आई एम अ टूर प्लानर. 17 इयर्स से मेरा ट्रेवल एंड टूरिज्म का बिजनेस है. मेरी स्टडी भी टूरिज्म में हुई है, पीजी एमबीए इन टूरिज्म. और मेरा इंटरनेशनल टूरिज्म का बेसिकली मेरा वेंचर है. मेरा क्वेश्चन सर ये है कि जैसे एक रजिस्ट्रेशन मेरा एमएसएमई टू ग्रुप में है और मैं कन्वेनर बनी हूँ को कन्वेनर ग्रुप 9 काशी की. तो ऑब्वियसली मैं एमएसएमई टू के लिए ही रजिस्टर करूँगी. और मेरा क्वेश्चन ये था कि जैसे मैं अगर एक दूसरे बिजनेस में एंटर कर रही हूँ जिसका भी रजिस्ट्रेशन नहीं है और मैं उसको अगर इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ और उसके बिहाफ पे अगर क्या मुझे न्यू मेंबरशिप लेनी पड़ेगी या मैं अपने ओल्ड बिजनेस में ही उसको मर्ज करके रख सकती हूँ. सर मनोज सर, हमने इस बारे में बात नहीं किया. जो अनामिका मैम पूछ रही हैं वो ये है कि उनके दो बिजनेसेस हैं तो वो क्या एक ही चैप्टर में दोनों बिजनेस कर सकते हैं या दो अलग अलग रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी? नहीं, इट्स ओके. एक ही रजिस्ट्रेशन में. अभी आपने दिखाया भी था कि बिजनेस सेक्टर जो है, वन कैन चूज टू सेक्टर्स. सो यू चूज द टू सेक्टर्स. योर मोबाइल नंबर, योर एड्रेस, योर नेम, एवरीथिंग रिमेन्स द सेम. ओके, थैंक्स सर, थैंक्स अ लॉट. One person can have multiple businesses. It's fine with us. Fine sir, just एक startup किया है barbecue का sir, domestic use के लिए. अभी मैं जल्दी आप लोग को share करने वाली हूँ. And if you want, आप दूसरे number से उसको भी register कर सकती हैं. We don't have objection. Need all support and best wishes. Yeah, sure. Office bearers are vested with certain extra authorities and power. Thanks a lot, sir. And it comes with certain responsibilities. You have to understand. ये सर एक्चुअली टूरिज्म इंडस्ट्री काफी हैम्पर्ड रही है तो एक कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में काफी दिन से था जिसको स्टार्ट किया है. वी आर अ इंक्लूसिव फोरम. हम सब बिजनेसेस को इंक्लूड करना चाहते हैं. वी वांट टू हेल्प देम. दूसरा हमारा रिक्वेस्ट है सारे कन्वीनर से, जो गूगल फॉर्म्स जो हैं, इवन अवर ऑफिस सेक्रेटेरिएट आल्सो कौस्तुभ एंड विश्वजीत जी, कि आप लोग ग्रुप्स को सर्च कीजिए. जहां जहां गूगल फॉर्म्स भरे हुए आपको मिले विद द हेल्प ऑफ कन्वीनर्स एंड अदर ऑफिस बेयर्स, उसको जो है कोडनिया की टीम के साथ शेयर कर दीजिए. सो जैसा आशीष सर ने कहा कि ये इनकी टीम जो है उसको टाइप कर लेगी या कैप्चर कर लेगी. सो जो अभी हमारे पास एक इनिशियल इनर्शिया है वो थोड़ा कम हो जाएगा. हमारे पास 100, 200, 300 लोग रजिस्टर कर जाएंगे. सो हमें भी अनकंफर्टेबल फीलिंग एक हो रही है कि इतना मेहनत के बाद भी मेंबर्स आर नॉट रिस्पॉन्डिंग. सो वील हैव समथिंग टू डू. और दूसरे सारे ऑफिस बिजनेस को ये बता रहा हूँ कि हमारी ग्रोथ जो है विद ऑल योर हेल्प, ब्लेसिंग्स एंड सपोर्ट, इट्स अ ऑर्गेनिक ग्रोथ. अनफॉर्चुनेटली कोई हमारा बहुत बड़ा प्लान नहीं था. हमने अचानक काशी 1 शुरू किया, फिर काशी 2 कर दिया, 3 कर दिया. जैसे जैसे हम एडवांस करते गए, आप लोग के आइडियाज आते गए, तो दूसरे शहरों में हमने से बनाए. भोपाल के कन्वीनर से हमने पूछा कि आप एरिया वाइज बनाना चाहते हो, उन्होंने कहा नहीं, हम भोपाल 1, 2, 3 ही करेंगे. सो हम लोकल जो है डिस्कशन करके, जैसा कन्वीनियंट हो, इफ कल को जो है वो चेन्नई या तमिलनाडु प्रेसिडेंट डिसाइड्स कि नहीं हम चेन्नई 1, 2, 3 ही करेंगे, सो वील गो हेड विद दैट. कोई हमारा बहुत सेट रूल नहीं है. जैसा वहाँ के लोकल लोग जिस चीज में कन्वीनियंट हो, वी विल गो एज पर दैट, विल कस्टमाइज दैट. सो इसीलिए अभी आई थिंक संजीव सर ने पूछा था कि वाई काशी 1, 2, 3. सो काशी 1 बना बिना प्लानिंग के, फिर कुछ लोगों ने अप्रोच किया तो काशी 2 कर दिया. सो दिस इज द वे वी आर गोइंग अहेड. तो इसलिए, और चूंकि बहुत प्लानिंग नहीं है तो बहुत सी समस्याएं इसलिए भी आ रही हैं, पर नाउ सिंस वी कैन सी द डेप्थ एंड द बिग रिस्पॉन्स इंटरनेशनली, सो वी आर वॉन्टिंग टू ऑर्गेनाइज थिंग्स. दूसरा, मैं आशीष जी के अनुभव के बारे में आपसे बताना चाहूंगा. जैसे कि फिक्की एसोचम है, यू मस्ट हैव ऑल हर्ड ऑफ पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. सो पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का जो डेटाबेस है वो 10 साल से आशीष जी और उनकी कंपनी हैंडल कर रहे हैं. उसका वेबसाइट आशीष जी हैंडल कर रहे हैं. और पीएचडी चैम्बर से हमारे बोर्ड ऑफ एडवाइजर में भी रीजनल डायरेक्टर पीएचडी चैम्बर के हैं, श्री आर के सरन जी. उनसे हेल्प लेके हमने ये पता किया कि पीएचडी चैम्बर का कैसे हो रहा है. तब आशीष जी से हमारा परिचय हुआ. वी हैड अ लॉन्ग डिस्कशन एंड लुकिंग इनटू सच अ ह्यूज एक्सपीरियंस. आशीष जी, पीएचडी चैम्बर के कम से कम 50,000 मेंबर तो होंगे. हाँ जी सर, होंगे आराम से. सो वो एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस जो इन्होंने पीएचडी का 10 साल से काम करते हुए किया, एंड ही इज ऑल्सो वर्किंग विद बीएनआई फॉर लास्ट 4 ईयर्स. ही इज बीएनआई मेंबर. सो बीएनआई इज अ ब्यूटिफुल ऑर्गेनाइजेशन.
सो व्हाट वी आर डूइंग इज व्हाइल इन आवर लर्निंग प्रोसेस हम सारे अच्छे पॉइंट्स हर ऑर्गेनाइजेशन के ले रहे हैं जो रेफरल ऑर्गेनाइजेशन रेफरल बिजनेस का कॉन्सेप्ट है बीएनआई हैंडल्स इट ब्यूटीफुली सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से वी आर टेकिंग गुड पॉइंट्स फ्रॉम एवरीवेयर एंड वी आर ट्राइंग टू इनकॉर्पोरेट और हमारा कोई 1950 का संविधान नहीं है जैसे जैसे आपका इनपुट आएगा नए ऑफिस बेरर का आएगा वी आर फ्लेक्सिबल वी वॉन्ट टू चेंज बिकॉज चेंज में ही ग्रोथ है सो ये आप सबको चूंकि हम लोग एक साथ हैं सो मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि वी आर कंटिन्यूसली चेंजिंग और आशीष जी का नंबर मैं शेयर कर दूंगा आपको इन द प्रोसेस कोई भी दिक्कत आए आशीष जी को पर्सनल मैसेज कर दीजिए आप सेव कर लीजिए उनको मैसेज कर दीजिए ही इज सच अ जेंटलमैन ही इज रेडी टू हैंडल ईच एंड एवरी क्वेरी थ्रू हिम ये अपनी ऑफिस को इंस्ट्रक्शन देंगे सो डेफिनेटली इन फ्यूचर 2-3 महीने के समय में हमारा डेटाबेस तो हम जनवरी भर में ही पूरा करना चाहेंगे अगर आप लोग एफर्ट करेंगे अपने ऑफिस से किसी को लगा देंगे कि मेंबर्स को कॉल करें सारा मेंबर्स का है और कॉल करके एक बार नॉकिंग कर देंगे और सबको रिक्वेस्ट कर देंगे अपने ग्रुप्स पे ये डाल देंगे कि दिस इज द फाइनल सारी जितनी एक्सरसाइज थी हो गई है दिस इज फाइनल इसके बाद दोबारा हम नहीं मांगेंगे और जैसा आशीष जी ने बताया था मेंबर्स को अपने जूम मीटिंग पे कॉल कर एक्सप्लेन कर देंगे कि ये आपको फेसबुक की तरह से प्रोफाइलिंग देगा बस आप इतना दीजिए और ये हमेशा के लिए आपकी एक चीज बनने वाली है सो हमारे 100+ ऑफिस बेयर्स हैं अक्रॉस इंडिया अगर वो एफर्ट करेंगे अपने ऑफिस के स्टाफ को यूज करेंगे अपने कलीग्स को यूज करेंगे तो क्यों नहीं होगा थोड़ा सा एफर्ट की जरूरत है समझाने की जरूरत है थैंक यू एनीबडी वुड लाइक टू ऐड एनीथिंग So this is Khandesh here from South, from Mysore chapter. Yeah, welcome. Yeah, I just went through everything, sir. I think it is just one question we can ask people who have not added also first to register and then add it to the group, add people to the group. Is it okay? This exercise which you are doing is for existing members who are in the group. Okay, so, okay. But a time will come when all the members on WhatsApp, they have registered here, then we'll make a deadline that after this, any member coming in will have to first register on the website, then the respective convener or the secretariat will help him adding to the WhatsApp group. And in future, when our website is complete, Ashish ji has a plan in 6th or 7th phase, right now we are in the first phase, to shift all chatting to the website only. And we will have our own app also. So this problem which is occurring with WhatsApp groups, that limited number is there and so many things are there. I think in next 3 months time, Ashish ji, how away we are? 3 months maximum? हाँ सर 3 महीने के करीब आप मानिए कि व्हाट्सएप में प्रॉब्लम ये होती है कि वो सो मेनी ग्रुप्स उसमें कन्फ्यूजन आता है सो हमारा अलग से ऐप होगा जिसमें हम लोग आपस में बात कर रहे होंगे अलग से हमारा वेब होगा जो हम लोग जिसमें बात कर रहे होंगे सो इट्स लाइक वेरी इजी टू कम्युनिकेट ऑफिस से भी कम्युनिकेशन मेंबर्स तक अच्छे से पास होगा मेंबर से भी कम्युनिकेशन ऑफिस में अच्छे से पास होगा होप वी आर मेकिंग होप वी आर मेकिंग टू एप्स बोथ फॉर iOS एंड एंड्रॉइड हां जी सर इट वुड बी थ्री एसेट्स दैट वी कॉल इट So one asset is the website, the other asset is the Android app, the third is the iOS app. Thank you. Mera ek suggestion hai, Manoj ji, if you allow. Yeah, please. So Ashish ji, agar hum is application ke upar ek dashboard create kar dein, jisme ki ek picture rahe aur saath mein salient information. Haan ji. I'm sorry, I think I lost you. Can you come again? Yeah, we cannot hear you. Power failure, I guess. I think he was talking about the member profile, which will have a pic and the salient features of that. हाँ सर वो डैशबोर्ड तक सुना था मैंने तो डैशबोर्ड सर वो है प्रोफाइल जब जाएंगे तो लॉगिन करेंगे लॉगिन के बाद लैंड ऑन द डैशबोर्ड ओनली तो वो तो प्लान में है उसमें पिक होगा और उसको डिटेल्स होगा दैट इज व्हाट ही वाज सेइंग हाँ सर एक पिक नहीं होगा सर मल्टीपल पिक्चर्स डालिए अपने काम की डालिए अपने अपने प्रोडक्ट्स डालिए अपने सर्विसेज की पिक्चर डालिए हम लोग वीडियोज डालने की प्रोविजन देंगे वहाँ पे
आप अपने काम का वीडियो होगा आपके पास, आप वो डालिए, और वही पब्लिक प्रोफाइल है वो आपके पास प्राइवेसी कंट्रोल भी, आप चाहें तो पब्लिक इनेबल कीजिए मत कीजिए, अगर पब्लिक इनेबल करते हैं तो उसको दुनिया में कोई भी आदमी देख सकता है, तो उस हिसाब से प्लान है हमारा आगे के लिए. सो मैं ये कह रहा था कि अगर वो अगर वो डैशबोर्ड का स्क्रीनशॉट हो तो वो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे प्रमोशन के लिए डाल सकते हैं और लोग देख सकेंगे और उससे उनका मोटिवेशन होगा कि हाँ मेरी भी ऐसी प्रोफाइल बन जाए तो मैं भी यहाँ पर डाल सकूँ. हाँ करेक्ट है, तो वो एक प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट नहीं, वो प्रोफाइल का यूआरएल है, वो यूआरएल कॉपी पेस्ट करके आप देंगे किसी को, किसी भी ग्रुप में, आप फोरम से बाहर भी किसी को देना चाहें तो उसको भी दे सकते हैं. वो आपकी प्रोफाइल है ना यूआरएल, तो कईयों के पास अगर वेबसाइट नहीं है तो फिर उनको शायद बनाने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि वो सारी इन्फॉर्मेशन वो अपने इस प्रोफाइल में डाल के रख सकते हैं. आई थिंक आलोक जी ये कह रहे हैं कि अभी जो इनर्शिया है वहाँ पे लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ ऐसी चीज दिखे कि अच्छा ऐसा बन रहा है, ठीक है, आई एम विलिंग टू गो. आई थिंक दैट्स व्हाट यू मेंट आलोक जी. हां राइट सर, हमने काम ऑलरेडी शुरू कर दिया है. अरिजीत जी एक कहना ये है इसमें, जैसे कि मैंने डाला मान लीजिए MSME स्टार्टअप फोरम / सचिन गोयल, तो अभी तो मेरा वहां पे दिखाई नहीं देगा प्रोफाइल की, अभी तो डेवलपमेंट फेज में है. तो जैसे आलोक जी कह रहे हैं या अनिमेश जी कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एक हम डमी पेज या एक जो है सैंपल इस तरह का अपने मतलब यूजर्स को या अपने मेंबर्स को दिखा पाए कि मतलब आपका आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, वी विल क्रिएट, उससे थोड़ा सा मोटिवेशन होगा. इस तरह का सिर्फ स्क्रीनशॉट टाइप देना है, सो लोकल हर कन्वीनर के लिए हम कुछ कुछ बना देंगे सो दैट द कन्वीनर कैन कम्युनिकेट. एंड जैसे हम कन्वीनर को एक वेलकम मैसेज का, वेलकम मेंबर्स का बना के देते हैं ना, वैसे कुछ बना देंगे सो दैट द कन्वीनर्स कैन कम्युनिकेट विद देयर मेंबर्स कि देखिए फ्यूचर ये है, अगर आप भर देंगे तो कल आपका प्रोफाइलिंग इस तरह से आएगा. Because we are banking on our conveners कि वो अपने members से communicate करके उनको website पे register कराएं. So I've got the point. I'll discuss with Ashish ji and get it done. Thank you. Thank you. Sure. Thank you, Manoj ji. Thank you. Okay. Do we also intend to maybe some kind of? Hello, sir. Hello. Yeah, please. Yeah, please. This is Priya this side. Yeah. Just wanted to know ki once we are starting the application or website, like as you said, so at that moment the problem what we are facing in WhatsApp group that only 257 members per video, so that will be solved. So I just wanted to know, so then it will be the complete one group only or it will be citywide? Like there will be a group for Mumbai, there will be a group for Delhi, or complete yes. group will be for MSME, how it is? Yes, ma'am. So, जैसे अभी है वैसे ही होगा, just that उस पर कोई लिमिट नहीं है. तो जैसे अभी हमारे ग्रुप हैं वैसे ही ग्रुप उसमें भी होंगे, पर उसमें कोई लिमिट नहीं होगी. Members can go to at whatever level. आशीष जी कहना ये चाह रहे हैं कि आपका जैसे अगर अगर भोपाल चैप्टर है, भोपाल वन है, भोपाल वन रहेगा, but it will not be restricted to 256. Probably then we can merge the entire भोपाल में अगर चार चैप्टर्स हैं तो सबको मर्ज करके एक कर सकते हैं. ओके ओके गॉट इट. सो लाइक अगर हम चाहे तो जैसे अगर काशी में 10 चैप्टर्स हैं सो वी कैन मर्ज ऑल दोस थिंग्स. वी कैन प्रोबब्ली मर्ज, वी आर नॉट श्योर व्हाट वी वांट टू डू. अभी आगे बढ़ रहे हैं, अभी आगे बढ़ रहे हैं, जैसे सामने गॉट इट बट रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा. वन थिंग आई दैट एवरीवन प्लीज got it. And one thing even people were saying that we should have something or some screenshot or something to motivate the WhatsApp group people to fill up the form or to get registered, so that I mean we are doing it. Wo abhi baat ho gayi na, abhi hum karke kuch denge. Aur dekhiye kisi bhi cheez se bada motivation hai personal communication. अगर हमारे कन्वीनर्स अपने ग्रुप से कम्युनिकेट करेंगे, उनके फोन नंबर्स लेके उनसे साथ जूम मीटिंग करेंगे, कॉल करेंगे, तो ज्यादा इफेक्टिव होगा. हेडक्वार्टर्स कैन नॉट डू एवरीथिंग. अवर कन्वीनर्स, को कन्वीनर्स एंड पैट्रॉन्स जो कि हर चैप्टर, उनके एफर्ट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. आपसे रिक्वेस्ट है, अपील है टू ऑल कन्वीनर्स कि थोड़ा इसमें एफर्ट करें. सर आई थिंक देयर इज वन मोर थिंग इफ आई कुड ऐड. To begin with, Ashu here, हम एक voice message भी as conveners और सब अगर हम groups में डाल दें, requesting them to either और ये भी लिख बोल दें कि अगर आपको difficulty हो रही है, आप पुराना ही हमको ये और detail चाहिए, हमको forward कर दो, we will help you.
So they feel like, yes, yeah, with us, we start with a voice message initially, immediately, and we can monitor it through information. Absolutely. Some gentleman was speaking. I could not make out who it was. Please, aap apni baat kare. Sanjeev ji the. Sanjeev sir. Please. Yeah, two things I wanted to say. One is that we must immediately create a LinkedIn page and for MSME and a startup forum, and similarly a Facebook page, one Instagram page, and one YouTube channel. Because securing URL is most important. So I guess. जो भी आपकी सेंट्रल टेक्निकल कमेटी है वो उसको कर ले इमीडिएटली सो बिफोर फेसबुक पेज सर फेसबुक पेज इंस्टाग्राम ट्विटर ये हमारे पास है ऑलरेडी और यूट्यूब पे भी वर्किंग मैं उसके यूआरएल को सिक्योर करने की बात कर रहा हूँ जहाँ पर facebook/msme स्टार्टअप आप फोरम उसका यूआरएल बन जाएगा तो उसको सिक्योर करने के लिए मिनिमम नंबर मेंबर्स लगेंगे वो तो वो जो भी आपकी ठीक है विल डू इट सर विल डू इट सर व्हाट इज नंबर टू इज बिकॉज लाइक यूट्यूब में जब तक 100 सब्सक्राइबर नहीं होते आपको यूआरएल नहीं मिलता आपका आपका कस्टमर सिमिलरली फेसबुक ने भी शायद आजकल कुछ मिनिमम नंबर कर दिया है यूट्यूब में 1000 हाँ मिनिमम नंबर ऑफ लाइक्स टू सिक्योर द URL तो वो उसको इमीडिएटली करके प्रोपोगेट करके सिक्योर किया जाए क्योंकि आजकल URL ही सब कुछ हो गया है नंबर टू व्हिच आई वांटेड टू आस्क वाज दैट डू वी इंटेंड टू हैव सम काइंड ऑफ एंट्री फी फ्रॉम ईच मेंबर बिकॉज मे बी दैट माइट बी अ वाइज थिंग टू Yeah, we do have, sir. Sir, ये अभी meeting चलती रहेगी. I am excusing myself. हमारे यहाँ चौथा है उठावनी है at 4 p.m. So I have to move out. I take leave. Or somebody will answer your this query and you can keep the meeting going till whatever time you want. Perfect. Excuse me, please. Yeah. No, thank you very much. Thank you, sir. Thank you, Manoj. Hello. Yes, sir. Hello. Thank you, can I speak? Hi. This is Ashok here from Pondicherry. Hi. Hi. First of all, thanks. I just was added to this group a couple of weeks back, but then I think Manoj asked me to do something in Pondicherry, which I'm very happy to. Yeah. I've been listening. Just a small info here. We actually been for the last about 8-9 months or so from the time this PM call for Atmanirbhar came into place. Me coming from the IT field, some of our colleagues in the industry have been working on a web application at this point of time, which probably will graduate to a mobile app a little later. This is to bring again the MSMEs into one platform where transactions can happen. So where basically MSMEs can have an individual shop of their own, a kind of an e-com place. You can in every segment, starting from manufacturing to products and services, etc. And actual transactions can happen, and the site would be popularized across India and globally. Yeah. So this is a plan that's in the works by a couple of my known contacts from Bangalore. So would like to know your opinion, how probably the forum members can leverage on this. The key points of this platform is, you all must have already know about various e-commerce platforms which exist. Like for example, let's take even Amazon or Flipkart or maybe like IndiaMart or anybody. IndiaMart probably will come very close to the MSME segment. The charges and the commissions are pretty high for MSMEs. Like for example, even Amazon, it almost 30% chale jaate hai. इंडिया मार्केट में मेरे को मुझे ज्यादा जानकारी नहीं लेकिन लगभग 15 से 16% तक उसमें भी चले जाता है
यहाँ आइडिया है कि ये कॉस्ट बहुत मिनिमल रखने का, वो सिर्फ ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो मतलब जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो बैंक्स लेते हैं वो छोड़कर दूसरा कुछ चार्जेस नहीं रखने का विद अ वेरी नॉमिनल ईयरली मेंबरशिप फी समथिंग लाइक 3,000-4,000 रुपए का ईयरली मेंबरशिप फी ऐसा कुछ रहते हैं. सो ओवरऑल आइडिया उस डायरेक्शन पे है. तो इस मामले में आई वुड रिक्वेस्ट द मेंबर्स टू एक्सप्रेस योर ओपिनियन सो दैट वी कैन यू नो ट्राई टू इम्प्रूव और ट्राई टू प्लान और रीप्लान. इट इज व्हाट इज योर ओपिनियन ऑन दिस काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म इफ इट एवर इफ इट एवर इफ इट बिकम्स अ रियलिटी. एब्सोल्युटली अशोक जी. यस सर. एक्चुअली टुडेज मीटिंग इज स्पेसिफिकली कॉल्ड फॉर एंड आशीष जी इज देयर एक्चुअली हैविंग दिस meeting because of the registration issue that we have had. That is the first step. I think that is a good suggestion. I mean, I'm just going to suggest to Manoj ji also that every Sunday we have a fixed time where whoever is available, this is a forum where you can talk to each other and go up on your ideas. And of course the whole week you can always put it on the our forum groups. And we can take one point or two points for discussion every week. Like this week we had about our registration. So if someone who is in the know of what all has to be done for this and how we can take advantage, I think that will be taken, that decision has to be taken at the HQ level itself first of what we plan to do. The other things that I wanted to ask Ashish ji about the website and other things and the registration specifically is what are we doing about safety, personal safety as well as data safety. This will become an issue because you're collecting a lot of data. We'll start collecting a lot of data. Yes sir, the data security is very important sir. Humne bahut dhyan rakha uska. To humne full secured SSL leke 256 bit ka SSL leke humne website banayi hai. उसके बाद जो हमारा डाटा है वो भी सिक्योर लेयर के थ्रू ही डाटाबेस में जाता है. डाटाबेस हमारा क्लाउड में है जो AWS सर्वर्स में है, जिसके ऊपर इंटरनेशनल जो भी फायरवॉल जो भी होता है वो सब पे प्रिवेल्ड है. डाटा इंक्रिप्टेड भी है सर. हम भी वो डाटा नहीं देख पा रहे हैं. हम एज एन दी सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर भी डाटा वो देख नहीं पाते, वो इंक्रिप्ट होकर रहता है. तो सेफ्टी और सिक्योरिटी का सर पूरा हमने रखा हुआ है कि अब बैकअप्स हैं, मतलब जैसे जैसे जो भी डाटा एंटर होगा उसका बैकअप भी होता जाएगा और सब कुछ इनक्रिप्टेड है. सो डाटा की जितनी सिक्योरिटी पॉसिबल है वो सब लगी हुई है. तो आशीष जी, इन एनी केस द डेटा, आई मीन द ग्रुप वाइज इंफॉर्मेशन विल बी अवेलेबल फॉर एवरी मेंबर द यूजर, राइट? यस. लाइक इफ समबडी वांट्स टू कनेक्ट समबडी एल्स इन चंडीगढ़ और वायनाड, यू नो दे विल बी एबल टू सी ईच अदर्स डेटा. Correct, sir. If I have to travel to Bangalore for a marriage, for example, for a personal work, for example, I can actually do a search on the website, connect to someone in Bangalore, and my free time, actually, I can go there and do some networking and maybe get some business. So I do that, sir, myself. जैसे सर ने बताया BNI में हूँ, BNI से अगर मुझे Bangalore, Mumbai कहीं पर भी जाना होता है तो मैं एक्चुअली मैं वहाँ पर जाके किसी से मिलता हूँ. तो मेरे चैप्टर का नहीं होता बट मेरी ऑर्गेनाइजेशन का होता है और मुझे बहुत रिस्पेक्टफुली वो लोग बुलाते हैं और हम लोग बड़े अच्छे से मिलते हैं और हम लोग एक्चुअली बिजनेस करते हैं सर उसके बाद. यस यस, आई एम आल्सो फ्रॉम BNI, BNI प्रॉस्पर वाराणसी. ओह दैट्स सो गुड सर. तो हम लोग करते हैं सर, आप जानते हैं फिर. श्योर. हम लोग ये सब करते हैं. तो वही आइडिया मैं इधर भी लगाना चाह रहा हूँ सर. आपने BNI कनेक्ट देखा होगा तो एक्चुअली मैं BNI कनेक्ट बना रहे थे. आप अगर BNI की हम भाषा करें तो आई डोंट नो, बाकी लोग समझ पा रहे हैं नहीं जा रहा, BNI कनेक्ट की ही डायरेक्शन पे है. यस. एंड वन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट, हम मनोज भाई के साथ में मिलकर के YouTube चैनल का वो क्रिएट कर रहे हैं और उसके थ्रू हम ये सारी जितनी मैसेजिंग है वीडियोस के थ्रू भी हम करना चाहेंगे. जैसे अभी किसी ने सजेस्ट किया था कि एक वीडियो या वॉइस मैसेज भी डाला जा सके, तो हम उसके लिए कोशिश कर रहे हैं कि इस पूरे कैंपेन को हम वीडियो फॉर्म में मोटिवेट करने के लिए लोगों को दे सकें उस चैनल के थ्रू. अच्छा, तो चैनल ऑलरेडी क्रिएट हो गया है. आई एम गोइंग टू सेंड मनोज भाई टू फॉर्मुलेट इट एंड पुट यू पॉइंटर वीडियोस इनिशियली व्हिच विल एक्सप्लेन. पहले भी किसी ने पूछा था कि
कि हम इस फोरम के बारे में, इसके पर्पस के बारे में, इसके विजन, इसके मिशन के बारे में हम लोगों को इन्फॉर्म कर पाएँ और लोगों को उससे जोड़ पाएँ मोटिवेट करते हुए, उसके लिए बहुत ज़रूरी है. जैसे हम अभी रियल टाइम में बात कर पा रहे हैं, एक वीडियो, छोटा वीडियो फिल्म बने, वो कम्युनिकेट कर पाए, तो उससे बहुत फ़ायदा होता है. तो वील वेरी सून कम अप विद दैट ऑल्सो. बिल्कुल सर. और जो आप वीडियोस डालेंगे यूट्यूब पे, वो वीडियोस को हम इधर अपनी साइट पे मैप करते हैं. एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, यस यस यस. तो ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा वो. यस यस यस. हां जी आशीष जी, इसमें एक पॉइंट ये था कि जैसे हमारा वैलिडेशन का हम बोल रहे थे, रजिस्ट्रेशन जैसे करा रहे हैं, किसी ने पहले भी बोला है, एसएमएस और ईमेल जो है वो भी अगर आपके साइमल्टेनियसली वेरीफाई हो जाए ओटीपी के थ्रू, वो आजकल बड़ा नॉर्मल है, तो उससे एक वैलिडेटेड डेटा हमारे पास बनेगा. मतलब उसे रीवेरीफाई बाद में दोबारा कराने की एक्सरसाइज नहीं करनी पड़ेगी. हाँ सर, ये प्लान में है सर, इसको हम कर रहे हैं. तो इस मेरा मानना है कि अगर हम इसको अभी इनिशियल स्टेज पे ही अगर आप इसको इनकॉर्पोरेट कर सकें तो दैट विल बी बेनिफिशियल. राइट सर, ये हम कर रहे हैं. ठीक है, थैंक यू. आशीष जी, मेरा एक सवाल था आपसे. हाँ जी सर. क्या हम कुछ एक तो हमारे पास में सारे हमारे मेंबर्स होंगे जो रजिस्टर करेंगे. हाँ जी सर. आर वी ऑल्सो क्रिएटिंग डिफरेंट सेगमेंट्स, समथिंग लाइक इन्वेस्टर लॉग इन, वेयर इन पीपल हु आर एंजल इन्वेस्टर्स और वीसी फंड्स, दे कैन स्टार्ट रजिस्टरिंग, और देर आर सर्टेन पीपल हु डू नॉट फॉल अंडर एनी ऑफ आवर कैटेगरी, बट दे माइट बी ऑफ they might be highly useful for this kind of a ecosystem. Like when you go on a Startup India, you find various kind of consultant also available there who are recognized by the Startup India panel, and startups can. So do we have intention to have those kind of logins also? Sir, अभी तो हमने investors या somebody who's important to the organization but not really a member of MSME forum. तो अभी तक तो उन लेवल पे हमने बात नहीं करी है. बट सर अभी आपने बड़ा अच्छा आइडिया दिया है, डिस्कस विद मनोज सर. और नहीं, ये बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, क्योंकि देखिए अदरवाइज इकोसिस्टम हमारा कंप्लीट नहीं होने वाला है. अदरवाइज तो फिर हम और आप हैं, अगर आपको मेरा प्रोडक्ट चाहिए तो ठीक है, अदरवाइज नहीं. या मेरे को अगर विद इन द ग्रुप कोई किसी की चीज की कंसल्टिंग चाहिए, कोई स्पेशलिस्ट चाहिए, मुझे नहीं मिलेगा. मेरे हिसाब से ये ग्रुप तभी कंप्लीट होगा जब हम कॉम्प्लीमेंट्री लोगों के लिए भी कुछ लॉगिन सेक्शन अभी से बनाएं, कि जो ऊपर टैब रहेगा अपना उस पर एक ये हो गया, बट देन इन्वेस्टर सेक्शन, देन मे बी कंसल्टिंग सेक्शन, वेयर डिफरेंट काइंड ऑफ एक्सपर्ट्स आर अवेलेबल. बिकॉज सी आइडिया ऑफ क्रिएटिंग दिस फोरम इज दैट वेयर मेंबर्स कैन फ्लरिश देयर बिजनेसेस. And flourishing business is not only by selling a product. Flourishing business also comes from expansion or learning new things. So maybe a knowledge center kind of thing also. Yeah, ek startup ke liye hum separate section banaye, kyunki startups would be very different than the MSME segment, because the startup requirements is going to be completely different. They might be requiring mentors also there. So certain people who can mentor them, certain people who might be able to, interested in angel investing and all those kind of things. Right, sir, I think it's a great idea, sir. I discussed zarur karunga, Manoj sir. Aap isko priority pe kariye, aur kyunki abhi jab I guess you are making this website from scratch and it's not that you are adopting it in a WordPress kind of a thing. So, yeah, so because you are baking it from scratch, I guess it would be good idea to start leaving those structures. So that कल के दिन हम फिर उसको कनेक्ट करके वो टैब फटाफट इंट्रोड्यूस कर पाए. सो इसको जरूर करिए, क्योंकि दिस इज व्हाट इज गोइंग टू बी आवर फ्यूचर. आवर प्रेजेंट इज नॉट आवर फ्यूचर. संजीव जी, ये आपका बहुत अच्छा संजीव जी की बात बहुत ही सही है. तीन पार्ट्स में अगर संजीव जी की बात, एमएसएमई, the other one is startup, and the last one will be for professionals. So professionals में हमारी सारी categories आ जाएंगी. ठीक है सर, we will be able to check. I'll plan accordingly, sir.
बहुत ही बढ़िया सजेशन है संजीव जी का. वी कैन गिव मल्टीपल टैब्स इन द होम पेज इटसेल्फ कि एक इन्वेस्टर का हो जाए, एक कंसल्टेंट का हो जाए, एक यू नो स्टार्टअप का हो जाए, एमएसएमई का हो जाए, एंड फिर उसके हिसाब से लोग अपना सर्च कर पाएंगे, डेटाबेस भी और एक दूसरे को हेल्प भी कर पाएंगे. जैसे बीएनआई है उसी तरह से एक टाई इंडिया है, आप शायद जानते होंगे. अगर टाई इज ऑल्सो डूइंग लॉट ऑफ थिंग्स लाइक दैट. And BNI is also doing a lot of things. So it is wonderful idea, Sanjeev ji. And this will add a lot of value addition. This will do a lot of value addition for the members of MSME and startup. We are both. We are MSME and we are startup both. So much so, one news section, one blog section, one knowledge center. Because there might be so many announcements which we would like to make. Or there might be a forum section where in different forums can be created and different discussions can happen. Yes, sir. Because हम इतने बड़े सेगमेंट में जा रहे हैं कि हमें अभी अंदाजा नहीं है. अभी तक जो भी चीजें इस तरह की बनी वो बड़े लिमिटेड like BNI. How many members are there for BNI? BNI India, sir. Yeah. Sir. BNI worldwide, I think, is 70 lakhs. India, I think 5,70,000 is tarike ka figure. Which is nothing. For MSME and startup sector, it's not going to be even 1/10. Yeah. Because we are now talking the micro. So, ek kal ke din ho sakta hai, ek village ka grain merchant, jo bulk mein banata, wo bhi shayad aayega. करेक्ट. एक तहसील का लेवल का एक कोई छोटी सी जिसने हाथकरघा का कुछ उद्योग लगाया वो भी शायद हमारे इसमें आएगा. वो मे नेवर बी बिकम अ मेंबर ऑफ बीएनआई काइंड ऑफ नेटवर्क. सो हियर वी आर टॉकिंग नंबर्स एंड व्हिच विल ग्रो आउट ऑफ प्रोपोर्शन. एंड अंटिल अनलेस वी हैव दैट काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर एबिलिटी this thing certainly cannot operate on WhatsApp. This need to be on app, and app also a very complex kind of. So I was just trying to aap log jo flow chart bolte hain ya brain map bolte hain. If I start making the brain map, I guess it would be a gigantic kind of a brain map which I will create. Because isme मुझे अभी कल मैं अपने एक कलीग से एमएसएमई के ही बात कर रहा था. हरजिंदर जी शायद बोल रहे थे मुझे कि 6200 या 6500 कैटेगरीज हैं एमएसएमई की. हमारी बात हो रही थी कल. अनिमेश जी से बात हो रही थी. तो 6200 कैटेगरीज हैं. अब आप सोचिए हर कैटेगरी में कितनी इंडस्ट्री और है. तो जो सेगमेंटेशन होगा वो बहुत बहुत वास्ट होने वाला है. और जितनी इच्छा शक्ति नजर आ रही है मुझे अभी तक जो कोर कमेटी है उसके हिसाब से ये बहुत जल्दी आउट ऑफ प्रोपोर्शन जाएगा हमारे हाथ से. एंड वी विल नॉट बी एबल टू मैनेज इट इन दैट केस. सो आईटी बैकबोन हमारी मेरे ख्याल से बैकबोन बनेगी फिर उस समय. रेस्क्यू में हमारे पास में आप ही आएंगे आशीष जी, और आपको अभी से वो सब चीजें ख्याल रख के करना पड़ेगा. क्योंकि फिर हम लोग आपसे सिर्फ मांगेंगे साहब ये कैटेगरी क्रिएट कर दो, ये क्रिएट कर दो, ये क्रिएट कर दो. आप फिर अगर ऑल हो गए कि 15 दिन लगेंगे तो फिर तो अभी से अपन उसको उसमें बना के रखें कि वो फ्लेक्सिबिलिटी रहे. तो आई एम विलिंग टू वर्क विद यू क्लोजली इफ नीड बी बिकॉज आई हैव अ ग्रेट सेंस ऑफ टेक्नोलॉजी. दो आई एम नॉट अ कोडर बट या I know what is the back end need to be like. तो आप लोग wireframe बोलते हैं. wireframe की मुझे अच्छी knowledge है और brain mapping की अच्छी knowledge है. तो if need be you can reach out to me at any. Thank you so much sir. I will definitely take your help sir. हाँ ना तो but वो scope कहीं कहीं ना कहीं रखना पड़ेगा अपने को ख्याल में. हाँ sir हम लोग. Would you like to add anything? Yeah. Do you find it relevant, Anmeji? Yeah, absolutely. On the lines of whatever we were discussing yesterday, the numbers have to be not in a few thousands or lakhs. It is going to be a few crores in a short while. That is the kind of client people that we are catering to. Yeah. It sounds like everything and anything that is in business, we are catering to them. The MSM and enterprises, there's hardly anything left. 60 to 65% of India's
businesses would come under that. Mm-hmm. There are huge numbers. So I think there is a need to be ready for these kind of huge numbers, and our backbone has to be there. Yeah. Similarly, I think the interaction at the head office and the back office supports that we require for making it good have to be started now, yeah, put in place now, and there has to be some sort of a training among ourselves, an understanding of what, how big this task is going to be and where we are going. It's not a thing that you can do running on your feet. Yeah, absolutely. It cannot. Otherwise, it will soon start crawling and collapse. Agar hum log ready nahi rahenge technology ke saath. So technology and also the vision of where we want to go, how we want to do it. So let's start with groups of the 4 or 5 groups that we have in the country. Each group doing something for the whole team as such. This whole team of conveners, co-conveners, presidents, and the regional heads, the whole thing is going to take it forward. So I think the first step is getting ourselves prepared for it. This smaller group of 123 of us. As Manoj Bhaiya said, you know very well that we have to take the best from every organization, whether it's PhD Chamber of Commerce, whether it's FICCI, whether it's BNI, or you know whatever organization is there. Every organization is evolving, so we have to take the best out of all of them and make another organization which will help each and everyone, whether it is an MSME or a startup or a consultant or an investor or whatever it is. So I think we are on the right track. That is the most important thing. And there is always one step, you know, you have to take one step at a time and then grow accordingly. And Ashish ji is always there to help us with all this thing. Oh, yes. Thank you, sir. So I think if everyone is okay, can we wrap up this meeting for today? Yes. Let's wrap up the meeting, please. Thank you so much, sir. It was great talking to you. And I'll keep coming back to you, sir, for suggestions, for help, and for newer releases that we plan to do. Ashish ji, आपसे भी बात करनी है. मैं भी वाराणसी से हूँ, तो अमित बर्माल, so I would like to talk to you. I would like sure, some inputs also. Thank you, sir. मैं इसके माध्यम से हरजिंदर सिंह जी और आशीष जी को बहुत, दोनों को बहुत नमस्कार. Not only the teething problems that we were discussing in the beginning, you have got a big vision, you know, to work on, as Sanjeev ji has said, as and Animesh ji have shared. We are actually looking forward to that. And whatever help required, please feel free, talk to me also, you know, if there is anything, I will certainly, you know, get in touch with you. You are in Varanasi, right, Ashish ji? No, sir, I'm in Noida, Sector 63. Oh, great. So right now I'm in Noida, Sector 99. So maybe we can catch up here. Ashish ji. Haan ji, ma'am. आशीष जी, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर हो सके. जैसे कोई भी हम जब प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं, तो उसके लिए हम एक पायलट प्रोजेक्ट करते हैं और उसको हम सबसे पहले आगे थ्रो करते हैं, एंड देन वी गेट द फीडबैक, और देन यू नो बाकी पिक्चर हम फिर बाद में दिखाते हैं, ट्रेलर सॉर्ट ऑफ. अगर आप किसी के थ्रू एक डूडल वीडियो क्रिएट करवा दें, यू आर जो कार्टून के फॉर्म में हो, जो लेस देन अ मिनट और एक मिनट का एक वो वीडियो बन जाए, जिसमें हम लोगों को ये दिखाएं कि अगर आपका डेटा ये बन के तैयार हो रहा है, सो हाउ इट इज गोइंग टू, यू नो, आपका उससे क्या मिलने वाला है, क्या फायदा होने वाला है. एक छोटी सी मूवी विजुअल जो कार्टून के फॉर्म में बन के आए, यूजिंग अ डूडल एप्लीकेशन सिस्टम, और जो भी मतलब टेक्नोलॉजी को हम यूज करके एक छोटा सा प्रिव्यू बना लें कि सी आप गए, आप एमपी में हो और आप इसमें आपका डेटा है, आप बैंगलोर गए एंड सडनली आप अपने रिलेशन में मिलने गए हो और वहां पे आपको लगता है कि नहीं, यू हैव टाइम, यू वॉन्ट टू डू लिटिल बिट एक्सपैंड योर बिजनेस, एंड हाउ ओवर देयर यू हैव यू नो एक्सेस द डेटाबेस of MSME and startup forum and how it has affected, aapko kitna uska benefit hua, agar something, you know, ek preview, pilot preview ka ek cartoon form mein hum bana karke, and we start throwing it every day on each and every chapters,
you know, it's going to be self-explanatory how it's going to affect our members. And maybe it's going to boost our members to, you know, eventually come up and fill their data in these DBMS systems that you have created. So perfect. I think it's going to do a good job. You're bang on. We have already initiated on that. We have created a YouTube channel as well. So we are going to support that. That's what we were discussing 10 minutes back. This kind of doodle video or a complete workflow system, and at the same time, the motivation for others to even, you know, get help and join over here. अल्टीमेटली होता क्या है सर, पूरी दुनिया में सब कुछ घूम फिर के, यू नो, क्वेश्चन एक ही आती है कि व्हाट इज इट देयर फॉर मी, मेरे लिए उसमें है क्या. यू नो, वंस पीपल स्टार्ट गेटिंग द सॉल्यूशन कि हमने कोई नेटवर्क क्रिएट किया, उससे आपका सॉल्यूशन क्या मिलने वाला है, देन यू नो ऑटोमेटिकली 80% ऑफ द टास्क गेट्स इजी फॉर पीपल. हमारे लिए भी एज अ कन्वीनर, एज अ वाइस प्रेसिडेंट, हमारे लिए भी पुशअप करना बहुत आसान हो जाएगा. Well said, Priti ji. Yeah, thank you, sir. Ashish ji, we'll connect on this. Yeah. Thank you so much, Shall sir. Shall we wrap up the meeting now? Yeah, sure. Shall we wrap up the meeting, please? Thank you. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you, everybody. Take care. Bye. Thank you. And I wish you all a very happy new year. Thank you. Same to you, man. Thank you.